क्या आपने सोचा है कि सिर्फ एक मीठी सी गोली भी आपकी पुरानी बीमारी को ठीक कर सकती है? जी हाँ, हम बात कर रहे हैं होम्योपैथी मेडिसिन्स की। मैं हूँ डॉक्टर डी गंगवाल और आप देख रहे हैं गंगवाल होम्योपैथी रिसर्च हॉस्पिटल का यूट्यूब चैनल। ब्रायनिया एल्बा सूखी खांसी, सीने में दर्द और कब्ज के लिए उत्कृष्ट होम्योपैथी दवा। ब्रायनिया एल्बा एक बेल जैसी औषधीय पौधे से बनी दवा है। यह शरीर की म्यूकस मेम्ब्रेन पर प्रभाव डालती है, खासकर सूखी खांसी, कब्ज, सीने में और जोड़ों में दर्द कारगर मानी जाती है। इसे मोशन एग्रावेशन रेमेडी के नाम से भी जाना जाता है।